लोग मैसेजेस कर रहे हैं कि जी जानवर को खांसी है, रेशा है, नज़ला है, इसका क्या इलाज है। ये रेसिपी आप गब्बन जानवरों को भी दे सकते हैं और इसके अलावा छोटे बच्चों को भी आप दे सकते हैं, कोई मसला नहीं है। सावन का महीना स्टार्ट हो चुका है और पाकिस्तान के तूलो अर्ज़ में बारिशें स्टार्ट हैं जी। और इन बारिशों की वजह से माहौल में हवा में ह्यूमिडिटी लेवल काफ़ी बढ़ गया है और जब धूप निकलती है तो शदीद गर्मी का एहसास होता है, रात में ठंडक का एहसास होता है। तो ये जो मौसम की तेज़ी से तब्दीली है, इस वजह से जानवरों में आपने देखा होगा नज़ला, ज़ुकाम, खांसी, रेशा, ये सारी चीज़ें जो है वो अमूमन लोग मैसेजेस कर रहे हैं कि जी जानवर को खांसी है, रेशा है, नज़ला है, इसका क्या इलाज है। इसका वही इलाज है जो हम अपने जानवरों का सर्दियों में करते हैं। बहुत ही सिंपल रेसिपी है। आइए सीधा आपको रेसिपी की जानिब लेकर जाता हूँ। इस्तेमाल का तरीका यही है कि आपने जानवर को 3-4 घंटे प्यासा रखें और शाम में चारा के बाद आपने एक बर्तन लेना है, खुले मुंह वाला बर्तन, तसला, तंगारी, टब, उसके अंदर आपने वो डाल देना है और आपने जानवर के सामने रख देना ठंडा करके। तो जानवर ख़ुद ही पी लेंगे। अगर जानवर ना पिए तो आपने क्या करना है कि 60 ml वाला सिरिंज होता है, ठीक है जी, उस सिरिंज को भर के 1 सिरिंज 2 सिरिंज आपने हर एक जानवर के मुंह में डाल देना है। और आपने ये प्रैक्टिस 1 दिन, 2 दिन, 3 दिन, मतलब जब तक आपको रिज़ल्ट ना मिले आप इसको कंटिन्यू करें। इससे जानवर का ना सिर्फ नज़ला, ज़ुकाम और खांसी, रेशा ठीक होगा, बल्कि इससे जानवर का मैदा भी बेहतर काम करेगा। इन दिनों में जानवर खुराक कम उठाता है, ह्यूमिडिटी और मक्खी और दीगर मतलब स्ट्रेस उसके ऊपर मौजूद होता है, तो ये उसका मैदा को जो है वो बेहतर रखेगा। जानवर का मैदा जितना अच्छा परफॉर्म होगा, जानवर उतना ज़्यादा जो है वो खुश होकर खुराक उठाएगा। आइए चलते हैं तेज़ी से रेसिपी की जानिब। 2 सब्ज़ इलायची है, 2 मोटी इलायची है, 2 से 3 चम्मच ये गुड़ होगा, दालचीनी, सौंफ 1 चम्मच, आधी चम्मच अजवाइन, ये 1 चम्मच हल्दी है, खुश्क हल्दी है और ये अदरक है। और इसके अंदर हम डालेंगे 2 से 3 गिलास पानी और इसको पकाएंगे। जब 3 गिलास पानी 2 गिलास रह जाए तो फिर हम इसे उतार लेंगे। ये 10 मिनट लगेगा, ठीक है। और 10 मिनट के बाद ये मतलब मैंने मीडियम फ्लेम पर लगा दिया जी, ठीक है ना। 10 मिनट में ये इंशाल्लाह रेडी हो जाएगा। ये जो नुस्खा मैं तैयार करने लगा हूँ, ये तकरीबन आप कह सकते हैं कि 4 जानवरों का है, ठीक है। 3 भी हो जाए तो कोई मसला नहीं है, 5 भी हो जाए तो कोई मसला नहीं है। मतलब मैंने 4 जानवरों के लिए ये रेसिपी तैयार की है। वीडियो मुकम्मल देखने का बहुत शुक्रिया। कैसर फारूक को दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।